a lot of proteins. So you should include them in your food. Okay, eat this food. Lack of protein in the diet causes a disease called kwashiorkor. So if you don't eat the required amount of protein, you can have a disease known as kwashiorkor. ओके ये बीमारी हो जाती है आपको अगर आप प्रोटीन्स नहीं खाओगे. ओके देन फैट्स. फैट्स आर द ऑयली थिंग्स. ओके द स्टिकी थिंग्स दैट वी यूज ऑयल घी बटर. ओके दीज आर ऑल फैट्स. नाउ फैट्स आर अगेन एनर्जी गिविंग फूड. दे आर एनर्जी गिविंग फूड बट दीज आर नॉट ईजीली डाइजेस्टेड. ये ठीक तरह से डाइजेस्ट नहीं हो पाते हैं और ये जमा भी होते रहते हैं बॉडी में. ओके सो इफ आई ईट अ लॉट ऑफ फैट दैट विल गेट स्टोर्ड इन माई बॉडी एंड बिकॉज ऑफ दीज फैट्स आई विल बिकम फैट. ओके सो फैट्स विल मेक यू फैट and then your body will become slow because there are a lot of fats inside. So it is advisable that you eat fats but you eat it in a very small quantity. Kam quantity mein aapko fats khane hain. Okay so the fats are present in the food items like oil, butter, ghee, cream, cheese, paneer and nuts. The dry fruits. Okay, nuts yane. Fats also give us energy. Fats se humne energy milti hai. They provide more energy than carbohydrates. Carbohydrates se bhi zyada energy dete hai fats. Okay. But our body needs fat in very small amounts. Energy bhale zyada de. Par hamari body ko bahut kam fats zaruri hai. इसीलिए यू शुड नॉट ईट मोर फैट्स. ओके कंजम्पशन ऑफ एक्सेस फैट इज नॉट गुड फॉर हेल्थ एज दे गेट स्टोर्ड इन द बॉडी एंड इंक्रीज द बॉडी वेट. एज आई टोल्ड यू अगर आप बहुत ज़्यादा फैटी फूड खाते हो तो द फैट्स गेट स्टोर्ड इन योर बॉडी एंड यू गेट फैट है ना. योर बॉडी वेट विल इंक्रीज एंड यू विल बिकम स्लो. So, fats are not to be eaten more, they are to be eaten in small quantities. Thode thode hi khane hai. Okay? Next is vitamins and minerals. Now, vitamins and minerals are substances which are for protecting of your body. They are protective foods. Okay? They are protecting you from diseases. Bimariyon se bachane mein kaam aate hai. Okay, they don't give you energy, they don't build up your body, but they protect your body. Our body requires vitamins and minerals in very small quantity. Again, vitamins, minerals, bahut thode hi hume chahiye. Vitamins and minerals help us to stay healthy and protect us from diseases. They protect us from diseases and they keep us healthy. Hence, they are known as protective food. Fresh fruit, leafy vegetables, cereals and milk are some important sources of vitamins. Vitamins kis mein se milte hain? Cereals yane gehu, rice, jowari, bajri, these are all called cereals. So, if you are eating those, you get vitamins from them. Also, fresh fruits, vegetables, they give you vitamins for your body. Okay, then minerals such as iron and calcium are also required to keep our body healthy and strong. Iron, calcium, these are the minerals. Ye minerals kya karte hain? To bones, teeth, okay, they make them strong and so they are also very important. Calcium makes bones and teeth strong. Milk, curd and nuts are some of the calcium rich food. So if your bones are to be strong, you need to drink milk, you need to eat curd, curd yani dahi, and nuts. Nuts yani ground nut, peanut, then cashew nut, dry fruits. Okay, so ye sare nuts khane se bhi humko calcium milta hai.
Lack of iron in our body makes us feel tired and weak. Iron is a mineral. Okay, so if you don't eat iron in your food, you will feel very, very tired. Okay, this iron is used for making your blood. आपका खून बनता है इससे. So if you don't have enough amount of iron in your food, your blood will not be good enough and you feel very lethargic, very tired. Green leafy vegetables, oranges and apples are some of the iron rich food. So you should include apples, then vegetables, green leafy vegetables and oranges to get the required amount of iron in your diet. To get minerals, we should eat fruits, vegetables, eggs, fish, milk, salt and cereals. So if you regularly eat the vegetables, fruits, milk, cereals, okay, whatever we normally eat daily, hai na, your mummy prepares this daily, dal, chawal, sabzi, roti. So if you eat dal, chawal, sabzi, roti, fruit, salad, milk every day, then you will not have the deficiency or shortage of any of these nutrients. Okay, आपको ये सारे ही मिल जाएंगे आपके खाने में अगर आप मम्मी का बनाया दाल चावल सब्जी रोटी फ्रूट मिल्क वो सब पीते हो या खाते हो तो आपको ये सारे न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं. ओके, सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट यू ईट द होम कुक्ड फूड. ओके, देन योर बॉडी विल बिकम स्ट्रांग एंड हेल्दी. नाउ ऑल्सो अवर फूड इंक्लूड्स रफेज एंड वाटर. रफेज मतलब ऐसी चीज़, ओके, ऐसे फाइबर्स होते हैं, धागे जैसे चीज़ होते हैं जो हम खा सकते हैं पर वो डाइजेस्ट नहीं होते हैं. अब डाइजेस्ट नहीं होते तो क्यों खाना है, इजंट इट? दे आर ईटन टू क्लीन द डाइजेस्टिव सिस्टम, है ना. जो भी कचरा है, हम जो भी खाना खाते हैं, सारा कुछ एनर्जी नहीं देता है या प्रोटेक्शन या बॉडी बिल्डिंग में यूज़ नहीं होता है. ओके, देर इज द डाइटरी फाइबर इन इट विच इज़ नोन एज रफेज विच हेल्प्स इन क्लीनिंग योर डाइजेस्टिव सिस्टम, है ना. इट विल बी एडिंग बल्क टू योर फूड, उससे हमारा पेट भरा हुआ भी लगेगा और हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम क्लीन भी हो जाएगा. ओके, दैट इज़ वाई यू हैव टू इंक्लूड रफेज इन योर डाइट. ओके, सो रफेज इज़ द फाइबर प्रेजेंट इन सम ग्रीन वेजिटेबल्स फ्रूट्स सीरियल्स एक्सेट्रा. हम जो भी खाते हैं उस सब में रफेज होता है. इट कैन नॉट बी डाइजेस्टेड एंड डज नॉट प्रोवाइड एनी न्यूट्रिएंट टू अवर बॉडी. एज आई सेड, कुछ भी नहीं देते हैं. But it helps in the movement of food through the intestines and removal of waste from the body. But वो क्या करेंगे, वो हमारे पेट को भरेंगे भी और हमारे पेट में से जब वो एनर्जी प्रोड्यूस हो जाएगी, है ना, वो ब्लड को दे देते हैं एनर्जी. बाकी का जो भी कचरा है वो सब साफ करने के लिए ये रफेज जो है ये काम आता है, जो पुश करेगा फूड को आगे इन द इंटेस्टाइन्स एंड देन थ्रो आउट ऑफ योर बॉडी. ओके, सो इन दिस वे रफेज इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन क्लीनिंग ऑफ योर डाइजेस्टिव सिस्टम. आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को क्लीन करता है. वाटर इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर बॉडी. आवर बॉडी इज मोस्टली वाटर ओनली, है ना, पानी ही है हमारी बॉडी. इट हेल्प्स इन द डाइजेशन एंड मेंटेन्स द बॉडी टेम्परेचर. इससे क्या होता है, पानी से हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है. अगर वो बढ़ जाएगा तो हम बोलेंगे बुखार आ गया. कम हो जाएगा पानी तो हमें ठंडी लगने लग जाती है. टेम्परेचर अगर टेम्परेचर कम हो जाता है तो बहुत ठंड लगने लग जाती है, राइट. हमारा जो भी बॉडी का फ्लूइड है दैट ऑल स्टार्ट्स गेटिंग क्लॉट, ओके, जमने लग जाएगा, फ्रीज. So, maintaining of the body temperature is very important and this body temperature is maintained due to water.
पानी से हमारा पूरा बॉडी का बैलेंस बना रहता है। अवर बॉडी लूजेज वाटर थ्रू स्वेट ब्रेथ एंड यूरिन एंड कंटिन्यूसली पसीना आता है, यूरिन जाते हैं और सांस लेते हैं, तब ये पानी थोड़ा थोड़ा करके बाहर निकलता रहता है हमारी बॉडी से। ओके, इट इज़ गेटिंग लॉस्ट फ्रॉम अवर बॉडी। इन ऑर्डर टू मेक अप फॉर दिस लॉस वी मस्ट ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर एवरी डे। सो फॉर कटिंग ऑफ दिस लॉस ऑफ वाटर, अगर बॉडी का पानी कम हो जाता है तो ऑब्वियसली योर बॉडी विल स्टार्ट गिविंग यू प्रॉब्लम्स। सो टू गेट रिड ऑफ दिस प्रॉब्लम यू हैव टू ड्रिंक अ लॉट ऑफ वाटर एवरी डे, एटलीस्ट 6 to 8 ग्लासेस एवरी डे। ओके, अगर आप 6 to 8 ग्लासेस वाटर यू आर ड्रिंकिंग एवरी डे, देन योर बॉडी रिमेन्स हेल्दी। ओके, सो कम पानी पीने से भी प्रॉब्लम्स होती है। ओके, सो अलॉन्ग विद द फूड द रफेज एंड वाटर आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट इन अवर फूड। गेटिंग मी? सो दैट्स इट फॉर टुडे। नेक्स्ट वी विल लर्न अबाउट बैलेंस डाइट एंड प्रिजर्वेशन ऑफ फूड इन द नेक्स्ट चैप्टर। ओके, सो प्लीज रीड एंड रिवाइज द फूड ग्रुप्स एंड द प्रोटीन द न्यूट्रिएंट्स व्हिच आर देयर इन अवर फूड। ओके, दैट्स इट फॉर टुडे।